एक बार की बात है, एक हरी भरी घाटी में भेड़ों का झुंड खुशी खुशी रहता था। उस झुंड में एक प्यारी सी काली भेड़ थी जिसका नाम मैंडी था। बाकी भेड़ों का ऊन सफ़ेद और मुलायम था, लेकिन मैंडी का ऊन पूरी तरह काला था, जिससे वो सबसे अलग दिखती थी। दूसरी भेड़ें अक्सर मैंडी का मजाक उड़ाती थी। तुम हमारे जैसी क्यों नहीं हो? तुम यहाँ की नहीं लगती हो। मैंडी बहुत अकेला महसूस करती थी और चाहती थी कि वो भी दूसरों की तरह दिख सके। एक दिन चरवाहा सारी भेड़ों को जंगल के पास के एक चरागाह में ले गया। जब भेड़ें चर रही थी, एक छोटा मेमना गलती से जंगल के करीब चला गया और कांटेदार झाड़ियों में फंस गया। जंगल काफ़ी घना था, वहाँ गहरा अंधेरा था और वहाँ से अजीब अजीब आवाज़ें आ रही थी। बाकी भेड़ें डर के मारे जंगल के पास जाने की हिम्मत नहीं कर पाई, क्योंकि उन्हें अंधेरे और अजीब आवाज़ों से डर लगता था। लेकिन मैंडी, जो हमेशा दूसरों से अलग दिखती थी, अंधेरे से नहीं डरती थी। उसने हिम्मत जुटाई और कांटेदार झाड़ियों के बीच से मेमने को छुड़ाकर सुरक्षित वापस ले आई। चरवाहे ने मैंडी की बहादुरी की तारीफ की। शाबाश मैंडी, बहुत बहादुरी का काम किया तुमने। लेकिन बाकी भेड़ों ने फिर भी उसके प्रति कोई खास दयालुता नहीं दिखाई। अचानक एक चमकती हुई परी उन सबके सामने आई। प्यारी मैंडी, तुम्हारा दयालु हृदय तुम्हारे काले ऊन से कहीं अधिक चमकता है। तुम्हारी असली कीमत दिखाने के लिए मैं तुम्हें एक खास वरदान देती हूँ। ऐसा कहकर परी वहाँ से गायब हो गई। मैंडी और सारी भेड़ें सोचते सोचते घर लौट गई। अगली सुबह मैंडी का काला ऊन सुनहरी चमक के साथ दमक रहा था। बाकी भेड़ें ये देखकर दंग रह गई। आहा, कितनी खूबसूरत लग रही है मैंडी। हमें माफ कर दो मैंडी, तुम्हें केवल तुम्हारे रंग के आधार पर आंकना हमारी गलती थी। उस दिन से मैंडी के सुनहरे ऊन ने सबको ये याद दिलाया कि उसकी अलग पहचान ही उसकी सबसे बड़ी ताकत थी। सारी भेड़ों ने एक महत्वपूर्ण सबक सीखा कि बाहरी रूप मायने नहीं रखता, बल्कि अंदर की दया और साहस ही असली खूबसूरती है। और मैंडी, वो गर्व से अपने सुनहरे ऊन को पहनती थी, न केवल इसलिए क्योंकि वो चमकता था, बल्कि इसलिए क्योंकि वह उसे हमेशा खुद पर विश्वास करना सिखाता था। इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि अलग होना एक उपहार है। असली सुंदरता दयालुता, साहस और खुद के प्रति सच्चे रहने में होती है। Please like, share and subscribe.